الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم فبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون بزرگانِ محترم جوانانِ قوم و ملت اہلِ وطنِ عزیز محمود آباد باہر سے تشریف لائے ہوئے مہمانانِ محترم محترم ترین علمائے کرام اور تمام مومنین میں کس زبان سے کہوں کہ میں راجہ صاحب کے جنازے پر تھا اور ان کی مجلس پر رہا بس اسی کلمے کو دہرا لیجئے جس میں بشارت آپ کے خالق اور آپ کے رب نے آپ کو دی ہے یعنی وہ مؤمنین کے جو صابرین ہیں چنانچہ ارشاد ہوا اس آیت کے ابتدا سے فَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ ہم تمہارا امتحان لیں گے اگر تم مومن ہو تو ہم تمہاری ٹیسٹنگ کریں گے تمہارا امتحان لیں گے تم کو بلاؤں میں ڈالیں گے بھوک کے ذریعے خوف کے ذریعے ذرا سا تمہارے مال کو تلف کر کے امتحان لیں گے تمہاری جانوں کو لے کر اور تمہارے میوہ آئے دل تمہاری اولاد رب فرما رہا ہے اللہ فرما رہا ہے کہ ہم امتحان لیں گے تمہارا اور اگر تم زیادہ امتحان پر ثابت قدم رہتے ہو تو اللہ اپنے رسول سے فرما رہا ہے فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ اے رسول آپ ان صابرین کو بشارت دے دیجئے کون صابرین کہ جب ان پر کوئی مصیبت ہوتی ہے کوئی آزمائش کوئی امتحان کوئی نقصان حتیٰ کہ موت تو وہ بے ساختہ کہتے ہیں کہ انا للہ ہم اللہ کی ہی ملکیت ہیں اللہ کے ہیں وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور ہم اسی اپنے اللہ کی طرف پلٹ کر جانے والے عزیزوں آپ سب کا دل دکھا ہوا ہے مجھے چند کلمات مصائب کے ادا کرنا ہے اس لیے کہ یہ مجلس اس کی ہے کہ نام حسین جہاں زبان پر آتا تھا آنکھیں ان کی آنسوں سے ڈبڈبا جاتی تھی شاید اس کو تو ایسا ہو کہ جس نے یہ منظر نہ دیکھا ہو بس عزاداروں لکھنؤ میں آخری سانسیں لیں مگر جنازے کو وطن تک پہنچا دیا گیا جنازے کو آبائی وطن تک پہنچا دیا گیا غریب الوطنی میں تدفین نہیں ہوئی نہیں ہونے جا رہی ہے کیا آپ کے ذہن میں کسی مسافر کا تصور آیا مجھے بے ساختہ مدینہ کا مسافر جب کربلا میں غریب الوطن کا وہ یاد آ گیا اتنا بڑا مجمع ذرا اندازہ لگاؤ ایک جنازے کو اٹھانے کے لیے اتنا بڑا مجمع تو کتنا مظلوم تھا محمد کا جنازہ کہ جس نے 71 جنازے اکیلے اٹھائے آپ صبح سے کل رات سے جب سے خبریں وفات سنی ہے آپ آ رہے ہیں جا رہے ہیں پورا دن اس موسم میں اس گرمی میں
भूख और प्यास की अक्सर लोगों का गुजर गया, मगर मैं ये कहूंगा कि आप थक तो गए हैं, लेकिन अंदाजा लगाओ कि आप हुसैन से ज्यादा थके हैं कि जिसने एक दो कहर में तनहा इकहत्तर जनाजे उठाए। बस अदादारों, यही तो दिल से चोट लगती है कि हम मदीने का मुसाफिर करबला में एक एक जनाजा उठा रहा था और कह रहा था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और यकीनन ये कलमा जब आप इस्तरजा का सुनते हैं और कभी हुसैन का तसव्वुर आ जाए तो एक मंजर बेसाख्ता आपकी नजरों में आ जाता है कि एक वो भी हुसैन की मजलूमियत थी के हाथों पे जिसके नन्हा सा जनाजा था, सात बार खैमे की तरफ जाते थे, सात बार खैमे से वापस आते थे और जबा पर ये फिक्रा था इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो फरमाते थे रजम बे कज़ाई ही व तस्लीम अल-अम्र। बस अज़ादारे, क्या दिल नहीं थकता कि इतने मजमा इस मौसम और गर्मी में इस जनाजे को राजा साहब के जसद खाकी को दफन करने के लिए आ गया। जरा मैदान करबला में आके मंजर देखो, जिसने इकहत्तर आने वाला कोई न था। बस अज़ादारे, अरे हुसैन मजलूम का जनाजा कौन उठाता? मजलूमियत ये नहीं है कि बेटे नहीं थे, मजलूमियत ये है कि बेटे थे, मगर दो बेटे ऐसे खुशकिस्मत है वो बाप कि जिसके बेटे जवान अपने बूढ़े बाप का जनाजा उठाए, कंधे पे उठा के जमीन से लहद करे। मगर हुसैन का करबला में इम्तिहान दोनों तरफ से है, हुसैन के बेटे भी थे, दो बेटों का जनाजा मजलूम करबला ने उठाया। कैसे उठाया? एक जवान का जनाजा जिसे उठा कर लेके चले मगर चल नहीं पा रहे थे, बच्चों की मदद से जनाजा ले गए, और एक वो नन्हा सा बच्चा कि जो हुसैन के हाथ ही पे जनाजे में तब्दील हो गया। एक तो ये रुख था कि औलाद का जनाजा बूढ़ा बाप उठाए और माँ के सामने लेकर जाए, और दूसरा इम्तिहान के पहलू ये है कि एक जवान बेटा अपने बाप का जनाजा उठा न सका। अरे राजा साहब, आप खुशकिस्मत है कि आपके तो लायक तरबियत याफ्ता दीनदार पाबंदे शरीयत आजादार लायक फरमा बरदार फरजंद है। एक बेटा दूर से आ गया, बाकी से ऐसे चल रही थी। मैं कहूंगा आ करबला में देखो, हाय सैयद सज्जाद, अरे अपने बाबा का जनाजा उठा न सके। तभी तो 11 मुहर्रम को जब कत्लगाह के बीच से लाशों के दरमियान से नबी जादियों की बेकदावा अरे नाकों की सवारियां गुजारी गई, जनाब ज़ैनब को मिलती है कि हम सब ने, ये जनाब ज़ैनब से रिवायत है कि हम सब ने अपने को अपनी अपनी सवारियों से लाशों पर गिरा दिया, मगर मेरा बेटा सैयद सज्जाद यूं ही बेहिस्सो हरकत अपने नाते पे बैठा रहा। अरे मुझे खौफ आया कि कहीं सज्जाद दुनिया से गुजर तो नहीं गए बाप के जनाजा देख के। इरादे गैर फरमाती है मैं करी भाई, अरे जानुआ पे हाथ रख के कहा या बनैया मैं लगा तजूद नफसत, या बनैया मो और तजूद नफसत। ए मेरे बच्चे, ये क्या देख रही हूँ? तेरी तो जैसे जान निकल रही है सैयद सज्जाद। ए सज्जाद, अभी अपनी बूढ़ी फूफी के साथ न छोड़ो, इसलिए कि ये तवील इम्तिहान ये कूफ़ो शाम की मंजिल है, तेरी फूफी से अकेली ये न गुजरेंगी। अब सैयद सज्जाद बोले फूफी की परेशान देख कर, ए फूफी अम्मा, अरे क्यों न मर जाऊं, क्यों न जाने आलम जवानी है, इतना मजलूम है कि बाबा का जनाजा खाक में पड़ा हुआ है।
ए प्रभु अल्लाह, अरे बाबा को दफन भी नहीं करने की मोहलत है, आपके सर पे लेता भी नहीं है तो जो जनाजे पे डाल दे, बस अजादारो मजलिस तमाम है, देखो क्या सज्जाद की मजलूमी है। जनाबे ज़ैनब ने जब देखा कि सज्जाद की जान को खतरा है, जब बेटा है बूढ़े बाप का जनाजा नहीं उठा सके और कैद होके जा रहा हो, तो जनाबे ज़ैनब ने अपने गिरिया को जब्त किया, अपने आंसुओं से पूछा, अपने जज्बात को काबू किया, सज्जाद की जिंदगी को खतरे में देखते हुए अपने को संभाला और सज्जाद को तसल्ली देनी शुरू की। ए मेरे लाल, अरे घबराओ नहीं, मैंने नाना से बाबा से अम्मो से सुना है, ए भैया ये बेगौरव कफन, ये गरीब वतन की लाश पड़ी न रहेगी, अरे भैया ये कब्र भी बनेगी, भैया का आलीशान मजार बनेगा, ए भैया ये गुर्बतें न रह जाएंगी, बल्कि दूर दूर से हमारे भैया के आजादार आएंगे, ए सज्जाद तेरे बाबा के मातमदार आएंगे, कोई वक्त ऐसा ना होगा कि जब मेरे भाई का मजार खाली हो, बस आजादार हो। ये कहके अरे ज़ैनब ने अपने भतीजे की जान तो बचा ली, मगर जब अरे भाई के टुकड़े टुकड़े जनाजे पे बहन की नजर गई, भतीजे को संभालने वाली अपने को न संभाल सकी, सज्जाद से रुख मेरा अरे मदीने पे रुख किया, कहा या जद्दा आसमान में पड़ी, मगर ये आपका बेटा ये हुसैन खाको खून में गलता, अरे एक एक अजमे बदन टुकड़े टुकड़े है, ए नाना अरे आपके बेटे के जनाजे तो छोड़ के जा रहे हैं, बस अजादारो अभी ये जनाजा उठेगा, सुपुर्द लहद किया जाएगा, बेटे अरे बाप के जनाजे पर ताकि रूह शाद रहे कि मेरे जवान मेरा जनाजा तो सुनते हैं, बस मुझे कौन याद आ गया और वो मुसाफिर कि जब बाबा का जनाजा सैयद सज्जाद उठाना चाह रहे थे तो उठा नहीं पा रहे थे, एक एक अजमे बदन बिखरा था, चटाई मंगा के हुसैन का जनाजा ज़ैनुल आबिदीन ने उठाया, अभी आप देखेंगे कब्र में उठेगा ताकि इत्मीनान से जनाजा कब्र में लिटा दिया जाए, मगर सज्जाद क्या करे, इसलिए कि इमाम मासूम का जनाजा है किसी से मदद नहीं ले सकते, हाँ वो मजलूमियत जनाजा लिए बाबा के खड़े हो मगर किसके हाथ में दे, इसी कश्मकश में दो हाथ कब्र से निकले, लाल सज्जाद मेरे लाल को मेरी आगोश ولم يكن هناك أي